कितने टाइम से कहाँ तकलीफ है आपको? ये घुटनों में तकलीफ है। घुटनों में दर्द है, चक्कर वगैरह आती? हाँ, थोड़ा सा चक्कर नहीं आता, थोड़ा सा अब आता, पहले नहीं आता। अब आने लगा है, सर्वाइकल ही मतलब। अच्छा ये बताइए कि क्या में ये घुटनों में कितने टाइम से दर्द है? ये 2 साल समथिंग। 2 साल समथिंग नहीं हो। अच्छा उससे पहले भी कुछ हल्का फुल्का रहता था? हल्का फुल्का भारी पर रहता था। भाई एक पैर होगा ठीक, वही पैर होगा। थोड़ा सा सहारा लेना पड़ेगा अच्छा हाथ का सहारा लेना पड़ता है ना, ये बिल्कुल एकदम सीधी कर चली जाओ तो। आप कोशिश ये कर लो, बोल ले ये। हाँ वेट देख रहा है आपका 97 वेट है आपने। देखिए तेज चल हल्कापन हो गया था। देख चल के देखिए, बढ़िया देख देखिए, चल के देखिए तुझे अच्छा लग रहा है? हाँ, सही लगा है? वो तो घुटना में कैल्शियम कमी होती है, वो कहना मैं सही लग रहा था। आपको बताइए सही लग रहा है तो बताइए, आप बताइए घुटन अगर सही लग रहा है, घुटने अच्छा लग रहा है, चला के देखिए। हल्कापन है घुटनों में। अब तो अच्छा से लग रहा है? हाँ, अच्छा लग रहा है तो हंस के दिखाइए, बढ़िया लग रहा है, ठीक बढ़िया लग रहा है।